ये गोदरेज का 5 स्टार सिंगल डोर फ्रिज है, जिसमें प्रॉब्लम आ रही थी कि फ्रिज तो चल रहा है, ठंडा नहीं कर रहा था, जिसकी रिले ओवरलोड ख़राब था, जो कि चेंज करने के लिए लाइव है। ये गोदरेज का कंप्रेसर देख सकते हैं आप लोग, 8600 रेफ्रिजरेंट होता है इसमें। ये इसका रिले ओवरलोड लेकर आए पार्ट, इसका गोदरेज का ओरिजिनल है, आपको ये देख सकते हैं आप लोग। ये देख सकते हैं पूरा सेट निकला है इसमें, रिले ओवरलोड और एक डिब्बा इसमें निकलता है, ये ढक्कन होता है रिले ओवरलोड को कवर करने के लिए। ये देख सकते हैं